Wouters molecular orbital theory is applicable to organic molecules which are planar, conjugated systems, which are planar and conjugated systems. So in this case, what happens is when they are conjugated in this Wouters molecular orbital theory, it generally involves the pi bonds and do not consider the alpha, that is sigma bonds. Sigma bonds यहाँ पे consider नहीं होते हैं, यहाँ पे सिर्फ pi bonds consider होते हैं. इसके लिए जो pi electrons जो होंगे वही consider होते हैं. That is the electrons that are present on 2pz orbitals of carbon. क्योंकि pi bonds generally organic compounds में carbon के ही होते हैं. So 2pz orbital of carbon atoms is the most important thing in treatment of this Wouters molecular orbital theory. Wouters molecular orbital theory is an empirical method. There are three types of methods. One is quantum mechanical method, the other is empirical method, and third one is semi-empirical method. Quantum mechanical method जो होता है वो बहुत सारा mathematical equations उसमें consider करता है. बहुत ही complex mathematical equations consider करके हम उसका solutions निकालते हैं, that is called as a quantum mechanical calculations. दूसरा होता है कि बहुत सारे approximations हम करते हैं, इतने सारे approximations करते हैं कि हम उसमें वो जो mathematical equations हैं वो एकदम ही simple बन जाते हैं. So that is called as a empirical method. Third one is semi-empirical method, जिसमें हम कुछ mathematical equations लेते हैं और कुछ approximations लेते हैं. So that is the involvement of both the quantum mechanical as well as the empirical methods. So usko hum bolte hain semi empirical method. Empirical methods mein approximations bahut zyada hote hain, isliye generally iska jo energy calculations wagera jo hote hain wo kafi sare idhar udhar hote hain, kafi sara deviations aata hai, errors kafi aate hain, lekin still they are applicable because they give the overall picture of the molecule. ऊपर ऊपर से क्या पिक्चर होगा मॉलिक्यूल का वो हमें पता चल जाता है, एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्स के लिए इतना काफी होता है कि ऊपर से पिक्चर्स कितना है, क्या है मॉलिक्यूल का शेप क्या है वो हमें पता चल जाए तो दैट इज गुड इनफ. एग्जैक्ट एनर्जीज की हमें उसमें जरूरत नहीं, एग्जैक्ट एनर्जी कितना है उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें ओवरऑल शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स क्या है, उसका टोटल मॉलिक्यूल का शेप क्या है, कहां पर एनर्जी ज्यादा हो सकती है कहां पे कम हो सकती है ये हमें पता चल गया, तो दैट इज गुड. देन वी कैन डू द रिएक्शंस एंड गेट द प्रोडक्ट्स. सो दिस एम्पिरिकल मेथड्स आर गुड इनफ फॉर ऑक्सीजन, दैट इज ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स कंटेनिंग प्लेनर एंड कॉन्जुगेटेड सिस्टम. सो Wouters molecular orbital theory इज एन एम्पिरिकल मेथड यूज टू स्टडी द प्लेनर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कंटेनिंग कॉन्जुगेटेड कार्बन चेन, either linear or cyclic. So Huckel's Ernest Huckel or Erich Huckel introduced a approximate method which simplifies the variational method. ये काफी simple इसने कर दिया हमारे लिए, जो calculations थे वो काफी simple कर दिए हैं, and that is why it becomes more easier for us to calculate the values. सिंपल टर्म्स हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इसके लिए हमें मैथ्स की ज्यादा जरूरत नहीं होती है. देन द थियरी एक्सप्लेन्स प्रॉपर्टीज ऑफ प्लेनर हाइड्रोकार्बन पॉलीइन्स बेस्ड ऑन पाई इलेक्ट्रॉन्स. दे कंसीडर सिग्मा एंड पाई इलेक्ट्रॉन्स सेपरेटली एंड एचएमओ अप्लाइज टू पाई इलेक्ट्रॉन्स ओनली. Wouters molecular orbital अप्लाइज टू पाई इलेक्ट्रॉन्स ओनली एंड नॉट द सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स. Wouters molecular orbital calculations are results of variation methods and the linear combination of atomic orbitals, molecular orbital approximations. LCAO is a principle of linear combination of atomic orbitals, and they can be combined together to form molecular orbitals. Pi molecular orbitals can be examples of these polyene systems can be ethylene or butadiene as a acyclic system, allylic systems like allylic cation, allylic anion, or allylic radicals as a charged and free radical systems. Cyclic systems with charges can be cyclopropyl cation, cyclopropyl anion, or cyclopropyl radical. These are all conjugated systems. Similarly, higher also we can go, that is
साइक्लोपेंटाडाइनिल कैटायन, साइक्लोपेंटाडाइनिल एनायन और साइक्लोपेंटाडाइनिल फ्री रेडिकल्स. साइक्लोब्यूटीन एंड बेंजीन फॉर्म द साइक्लिक सिस्टम्स. वी विल स्टडी इन आवर दिस सिलेबस द इथिलीन, ब्यूटाडाइन एंड बेंजीन थ्री मॉलिक्यूल्स. बट फर्स्ट गोइंग इन टू दिस we will first see what are the approximations that were made by Buchel in order to give the Buchel's molecular nomenclature. The approximations, or we call it as assumptions. Assumptions jo the inke, that assumptions we call, first assumption was that the pi electrons in conjugated system do not interact with sigma electrons. Sigma electron ke saath ye pi electrons jo honge wo interact nahi karte. Like for example, if we have a butadiene, तो ये जो पाई ऑर्बिटल्स, पाई इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे, दैट पाई इलेक्ट्रॉन्स कैन बी डिपिक्टेड एज द इंटरेक्शन बिटवीन द पीजेड ऑर्बिटल्स. पीजेड ऑर्बिटल्स यू आर डबल बॉन्डेड, सो देयर इज अ लैटरल ओवरलैप बिटवीन दीस टू पीजेड ऑर्बिटल्स एंड ये पीजेड ऑर्बिटल पे लैटरल ओवरलैप. सो इलेक्ट्रॉन्स इन्हीं ऑर्बिटल्स के साथ ही इंटरेक्ट करेंगे. ये जो सिग्मा सिस्टम है इन बिटवीन, वो सिग्मा सिस्टम्स को इंटरैक्ट नहीं करेंगे. सिग्मा सिस्टम में सिटे दिस पर्टिकुलर ऑर्बिटल, ये जो बॉन्ड यहाँ पे होगा, सो दिस वी कॉल इट एज सिग्मा बॉन्ड. सो ये सिग्मा बॉन्ड को ये इंटरैक्ट नहीं करते हैं, सिर्फ पाई सिस्टम्स को ही ये इंटरैक्ट करते हैं, नॉट द सिग्मा सिस्टम्स. सो फर्स्ट अजम्पशन इज दैट द पाई इलेक्ट्रॉन्स इन कॉन्जुगेटेड सिस्टम डू नॉट इंटरैक्ट विद द सिग्मा सिस्टम्स, दे इंटरैक्ट ओनली विद द पाई इलेक्ट्रॉन्स. The total pi electron wave function, the total wave function for the pi electron, sigma pi or psi pi, is a single product of one electron wave function called as Buchel's molecular orbitals, given as psi pi equals psi 1 of first electron, psi 1 bar of second electron. Per orbital mein do do electrons honge, so we will have psi 1 of first electron, psi 1 bar of second electron. Psi 2 of third electron, psi 2 bar of fourth electron and so on up to psi n by 2. Because हमारे पास अगर n electrons होंगे तो n electrons को accumulate करने के लिए n by 2 molecular orbitals की जरूरत पड़ेगी, या उतने half number of atomic orbitals की जरूरत पड़ेगी. So that will call it as, that is why we take it up to n by 2. Now, the third assumption is that each Buchel's molecular orbital is a linear combination of 2pz atomic orbital of carbon. It is a linear combination of 2pz atomic orbital of the carbon and is given as psi I equals ai1 p1 plus ai2 p2, so on up to ain pn. That is, overall we can write it as air pr. R goes from 1 to n. For n number of carbon atoms coming together to form the molecular orbitals, then that can be taken as this n number of carbon atoms contributing to n number of 2pz atomic orbitals. जैसे ये butadiene है, butadiene में हमारे पास 4 2pz orbitals contribute करेंगे, so 4 2pz आएंगे वहां पर. अगर ethene रहेगा तो it will be 2pz orbitals यहाँ पे contribute होंगे. So this I denotes the atomic orbitals that is going into contribution. R is the this overlap of these atomic orbitals that we are taking into consideration. Where PR is the 2pz atomic orbital of arc carbon atom. And AIR is the coefficient of the arc atomic orbital for the molecular orbital. ये हमारा molecular orbital होगा. हम atomic orbital से molecular orbital बना रहे हैं. So जो molecular orbital होगा वो atomic orbitals के combination के थ्रू होगा. ये सारे atomic orbitals combine होंगे and then we will get the molecular orbital. So, इन सब का कॉम्बिनेशन करके हमें ये एटॉम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मिलेगा. सो यहाँ पे जो ये p1, p2, p3 है, दीज आर ऑल एटॉमिक ऑर्बिटल्स, दीज आर ऑल एटॉमिक ऑर्बिटल्स. व्हाइल ये जो a1i या a2 ai2 या a an जो है,
These are coefficients of each of these orbitals. Means first atomic orbital, first molecular orbital के लिए कितना contribute कर रहा है, that is given by AI. Second atomic orbital कितना contribute कर रहा है first atomic molecular orbital के लिए, that is AI. So वैसे ही हमारा ये सारा हम calculate कर सकते हैं, because each molecular orbital will be formed by a certain definite quantity of each of the atomic orbitals. पहला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पहले एटॉमिक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से नहीं होगा, कोई भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल सभी एटॉमिक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से थ्रू होगा. तो हर एक एटॉमिक ऑर्बिटल हर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में अपना थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूशन डालेगा. कितना कंट्रीब्यूशन होगा, दैट विल बी गिवन बाय दिस एआई टर्म्स. और कौन सा एटॉमिक ऑर्बिटल होगा, दैट इज गिवन बाय दिस P1 P2 P3. The energy of the Ruppel's molecular orbital can be given as Pi is equal to integration of psi I h psi I d tau upon integration of psi I square. Ye agar, if psi I is eigen function, if psi I is eigen function of Hamiltonian operator, then ye upar ka jo term hoga, that will become, that is h psi I will become some constant a into psi I. So agar wo hum yahan pe substitute karte hain, to what we will get is, we will get integration of psi I into a psi I d tau upon integration of psi I square d tau. Isko agar hum ye a jo hai wo bahar nikal sakte hain, constant hai. So a into integration of psi I square d tau upon integration of psi I square d tau. ये और ये term cancel out हो जाते, so it will give us the energy as a. So eigen value जो होगा वो इसका energy होगा for each of the molecular orbital. Each of the molecular orbitals energy is given as eigen term, eigen value. ये हमारा fourth postulate था. क्वांटम मैकेनिकल कैलकुलेशंस का फोर्थ पोस्टुलेट. नाउ व्हाट वी कैन डू इज दैट ईच ऑफ दिस एटॉमिक ऑर्बिटल्स जो है इनका जो कंट्रीब्यूशन होता है, दैट वी कैन मेक इट आउट एज ए दिस इंटीग्रेट दिस समेशन ऑफ सी आई फाई आई फ्रॉम आई गोज टू वन टू एन. इसको हम सॉल्व कर सकते हैं एज ए इन समेशन ऑफ सी आई एच आई जे इंटू माइनस एस आई जे फ्रॉम आई गोज फ्रॉम आई टू एन. ये एच आई जे क्या है, दिस इज ए रेजोनेंस इंटीग्रल. हमारा जो सिस्टम है दैट इज ए कॉन्जुगेटेड सिस्टम, सो इट विल कॉन्ट्रीब्यूट टू रेजोनेंस. सो ये रेजोनेंस कितना है, दैट विल बी गिवन बाय दिस एच आई जे. और जो ये एस आई जे जो है, दिस एस आई जे विल बी गिविंग अस द ओवरलैप इंटीग्रल. मीन्स की हर एक एटोमिक ऑर्बिटल जो है वो कितना ओवरलैप कर रहा है. ज्यादा ओवरलैप करेगा तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा, कम ओवरलैप करेगा तो कम बॉन्ड बनेगा. दिस माइनस साइन, अगर ये ज्यादा होगा तो इट विल बी एनर्जी नीचे जाएगा, एनर्जी कम हो जाएगा तो स्टेबल ज्यादा होगा. सो दिस कैन बी, दिस पाई आई कैन बी मेड अप ऑफ टू टर्म्स, वन इज अ रेजोनेंस इंटीग्रल एंड अदर इज अ ओवरलैप इंटीग्रल. रेजोनेंस इंटीग्रल और ओवरलैप इंटीग्रल में रेजोनेंस इंटीग्रल इज ऑफ द टाइप ऑफ ए कम्यूटेटिव ऑपरेटर. This can be given as pi I h psi j h pi j. So यहाँ पे हम ऐसा consider करते हैं कि h i j will be equal to h j i. So पहले आप psi pi I pi j को operate कर रहे हो या पहले pi I को operate कर रहे हो, doesn't matter. So that means the operator h i j is a commutative operator. हम यहाँ पे उसको commutative operator के हिसाब से ले रहे हैं. It commutes. So we are considering it to be a commutative operator. While this Sij jo hai, that is a orthonormal wave function. Sij is a orthonormal wave function, which means that when I is equal to j, Sij will be equal to 1. If I is not equal to j, then Sij will be equal to 0. Means ye jo neighboring jo hoga uska jo ऑर्बिटल होगा उसी के साथ वो इंट्रैक्ट करेगा, ओवरलैप करेगा, दूर वाले ऑर्बिटल्स के साथ वो ओवरलैप नहीं करेगा.
लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास ये तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, तो जो ओवरलैपिंग होगी वो इन दोनों के बीच में होगी या फिर इन दोनों के बीच में होगी। इट विल नॉट बी कि ओवरलैपिंग ये दोनों के बीच में ओवरलैपिंग होगा, ये दोनों के बीच में ओवरलैपिंग नहीं हो सकता है। अगर साइक्लिक नहीं है तो वो ओवरलैपिंग यहाँ पे नहीं आ सकती है, सिर्फ नेबरिंग के साथ ही ओवरलैपिंग हो सकती है। सो दिस सजेस्ट दी ओवरलैपिंग बिटवीन द एडजेसेंट एटॉमिक ऑर्बिटल्स, सो वी आर टेकिंग इट एज ए ऑर्थोनॉर्मल वेव फंक्शन। द फिफ्थ असम्पशन वाज दैट द वेरिएशन मेथड लीड्स टू एन सेक्युलर इक्वेशंस, जो ये हमने अभी निकाला था। That is, this psi goes from Ci Hij minus Sij. So, ये इक्वेशन को लेकर के हम n सेक्युलर इक्वेशन इसके हम बना सकते हैं। n सेक्युलर इक्वेशन जो इसके बनते हैं, they are of the type A1 into H11 minus S11 into ES11 plus A2 into E12, sorry, H12 minus E S12 plus so on. It will go up to AN H1N minus E S1N equals to 0. Similarly, second equation होगा A2, यहाँ पे भी H21 माइनस ई H21 प्लस A2 इनटू H22 माइनस ई H22 प्लस सो ऑन AN H2N माइनस ई H2N इक्वल्स टू 0। हम यहाँ पर एक-एक इक्वेशन लेते जा रहे हैं। दिस इज दी एन सेक्युलर, ये सेक्युलर इक्वेशन हम इसको बोलते हैं। सॉल्यूशंस फॉर दिस विल बी गिविंग अस द एनर्जी फॉर द ऑर्बिटल्स। सो दिस कैन बी रिटन एज प्लस ए एन गिव्स एच एन वन प्लस माइनस ई एस एन वन प्लस ए टू, यहाँ पे वन ही आएगा। तो ए टू इंटू एच एन टू माइनस ई एस एन टू प्लस सो ऑन अप टू ए एन गिविंग रेज टू एच एन एन माइनस ई एस एन एन इक्वल्स टू 0। दीज आर ऑल कॉल्ड एज सेक्युलर इक्वेशंस। ये सेक्युलर इक्वेशंस में ये जो टर्म्स होते हैं, इन टर्म्स को हम लेकर के डिटर्मिनेंट बना सकते हैं। करस्पॉन्डिंग एन बाय एन ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेशन, दैट इज एन ऑर्डर ऑफ सेक्युलर डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेंट कैन बी गिवन एज लाइक दिस। इफ इट इज ऑफ सेकेंड ऑर्डर, में सिर्फ दो ही एटॉमिक ऑर्बिटल्स वहां पर कंबाइन हो रहे हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल इथिन, इथिन में हमारे पास दो ही एटॉमिक ऑर्बिटल्स होंगे क्योंकि दो ही कार्बन इन्वॉल्व है। सो इन दोनों का जो होगा दैट विल बी ऑफ दिस काइंड ऑफ सेक्युलर डिटरमिनेंट आएगा, बिकॉज इसमें जो है दो ही इक्वेशंस आते हैं। वन इज ए वन एच वन वन माइनस ई एस वन वन प्लस ए टू एच टू वन एच वन टू माइनस ई एस वन टू इक्वल्स टू 0, एंड सेकेंड इज ए टू H21 minus ES21 plus A2 into H22 minus ES22 equals to 0। यहाँ पे पहला टर्म कांस्टेंट रखेंगे पूरे इसमें, दूसरा जो टर्म है वो वेरी करेंगे 1 to 3। सो दैट विल गो ऑन अप टू कि कितने नंबर ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स कंबाइन हो। इसका जो ये टर्म है, दिस वी आर राइटिंग इट ओवर हियर, दिस 21 टर्म यहाँ पर आता है, ये 1 2 टर्म एंड 2 2 टर्म्स आर ओवर हियर। सो दिस गिव्स अस अ मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट। नाउ दिस इज ऑफ सेकंड ऑर्डर डिटरमिनेंट, 2 by 2 का जो मैट्रिक्स है दैट विल बी गिविंग इट, दिस विल बी ओवरऑल इक्वल्स टू 0 एज इट इज इक्वल टू 0। सो दिस गिव्स अस द सेकंड ऑर्डर सेक्युलर डिटरमिनेंट। यही अगर थर्ड ऑर्डर है, तीन एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, दैट इज लाइक
एलिलिक एटायन या एलिलिक एनायन या एलिलिक रेडिकल है, तो या फिर वी हैव साइक्लोप्रोपिल कैटायन एनायन या रेडिकल, तो हमारे पास ये यहाँ पर इस तरह का थर्ड ऑर्डर सर्कुलर डिटरमिनेंट होगा. तो थ्री एटॉमिक ऑर्बिटल्स विल बी कंबाइनिंग टुगेदर इफ वी आर गोइंग फॉर दिस एन सच दैट एन एटॉमिक ऑर्बिटल्स आर कंबाइनिंग टुगेदर देन वी विल हैव दिस एन ऑर्डर सर्कुलर डिटरमिनेंट और दीज आर इक्वल टू सी. सॉल्यूशंस फॉर दिस कैन बी ऑब्टेन, क्योंकि यहाँ पे ई टर्म है हमारा, ये एनर्जी टर्म है, सो हम यहाँ से सोल्यूशन इजिली निकाल सकते हैं. इसके जो सोल्यूशन आएंगे ये सोल्यूशन हमारे दिस विल बी गिविंग अस द एनर्जी फॉर द और मॉलिकुलर ऑर्बिटल्स. ये सोल्यूशन हमारा इजी होता है, वी विल जस्ट गो थ्रू दिस सोल्यूशन हम इसका कैसे निकाल सकते हैं. बट फॉर सॉल्विंग दिस Hukel made certain drastic approximations. Further approximations were done by Hukel, and those were quite drastic approximations. So we can have that further drastic approximations were carried out by Hukel in the Hukel's molecular orbital theory. What did he say? That all the terms which are of this type H11, H22, in sabko equal kiya unhone, and that they said that it is equal to alpha. All integrals of the type HII represents average energy and can be assumed to be equal. That is, H11 equals to H22 equals to H33 and so on. And let that be equal to alpha, any constant term. Second approximation, what did he say? That all other terms, that is H12, H23, do near neighbors. That is, if we are having it, atomic orbitals of say this six atomic orbitals we are making it 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So this major 1-1 term will get those of sare 1, 1, 2, 2, 3, 3 terms will give sare alpha of it. Then ye dono jo hai, these two are can overlap with each other. So they are near, they are neighbors. So all those which are neighbors, they are all equal to B. Means ye dono ka jo term hoga 2, 3 term, that will be beta. 3, 4 term hoga, wo bhi beta hoga. 4, 5 term bhi beta hoga. And 5, 6 term bhi beta hoga. So all those which are neighbors, they are all considered to be equal to beta. All other terms, jo neighbors nahi hai, means 1 ka 3 ke saath ka interaction, 1 ka 4 ke saath ka interaction, 1 ka 5 ke saath interaction, and 1 ka 6 ke saath interaction are all equal to 0. That is, all HRS, non-neighbor interactions are taken as zero. Similarly, जो S का जो part था, SRR is equal to 1 and all others are equal to 0. This we had seen that S is a orthonormal. So S orthonormal होने की वजह से जो SRR होगा, that will be equal to 1 and बाकी सारे जो भी होंगे वो equals to 0. So that is in accordance with the orthonormal wave function. So, ये हमारा अप्रोक्सीमेशन हुआ. तो इसको जब हम अप्रोक्सीमेशन को यहाँ पर कंसिडर करते हैं, तो जो हमारा सेक्युलर डिटर्मिनेंट था, दैट बिकम्स दिस अल्फा माइनस ई फर्स्ट वाला जो टर्म था, दैट इज इन दिस पर्टिकुलर इक्वेशन, ये जो H11 है, H11 बिकम्स अल्फा, देन ई इंटू S11, S11 इज इक्वल टू 1. सो दिस विल बिकम अल्फा माइनस this will become alpha minus e, then this will become 1, 2 wala jo hoga wo beta ho jayega aur ye zero term ho jayega. This will be zero, this will be equal to beta, this will be alpha e, and yahan pe 1, so alpha minus e, ye beta term honge. So that we can write it over here as alpha minus e, baju mein beta, aur baki ke sare terms zero ho jayega. सो नेबर जो होंगे अल्फा माइनस ई के आजू बाजू वाले जो होंगे वो बीटा टर्म्स होंगे, बाकी के सारे जीरो होंगे. सो हमारा जो सेक्युलर डिटरमिनेंट है वो सिंपल होंगे. सो व्हेन दिस इज फर्दर कंसिडर्ड, इफ वी पुट अल्फा माइनस ई अपॉन बीटा इज इक्वल टू एक्स, एंड अल्फा माइनस ई अपॉन बीटा इक्वल टू एक्स होगा, तो दिस बिकम्स एक्स, दिस बिकम्स 1. That is, all beta terms become 1 and all alpha minus e term becomes x. So, yahan pe wo hamara
सारे टर्म्स एक्स एंड वन केस में हो गए। तो इसको जब हम करते हैं तो अगर हमारा डिटर्मिनेंट सपोज 3/3 है, देन जो डायगोनल्स जो होंगे दैट डायगोनल्स विल ऑलवेज बी इक्वल टू एक्स, उसके बाजू वाले जो होंगे वो सारे हमारे वन होंगे और बाकी के सारे हमारे जीरो। वी हैड सीन अबाउट द कंस्ट्रक्शन ऑफ डिटर्मिनेंट और सेक्युलर डिटर्मिनेंट बाय यूजिंग हुकल्स अजम्पशंस ऑफ हुकल्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इफ अ सिस्टम इज कंसिस्टिंग ऑफ पाई ऑर्बिटल्स दैट इज पी ऑर्बिटल्स कंबाइनिंग टुगेदर टू फॉर्म अ कॉन्जुगेटेड प्लेनर सिस्टम, देन फॉर दैट पर्टिकुलर सिस्टम इफ यू वांट टू फाइंड आउट द रिलेटिव एनर्जीज ऑफ ईच ऑफ दी पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, देन हाउ वी कैन फाइंड इट आउट दैट वी हैव स्टडीड इट इन कंस्ट्रक्शन ऑफ द डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट को हम सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पर हमारे पास एनर्जीज मिलेगी, हर ऑर्बिटल की जो हर पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है उसका एनर्जी मिलेगा। यहाँ पे एक बात हमें ध्यान में रखनी है कि जितने भी पी ऑर्बिटल्स कंबाइन होते हैं उतने ही पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनते हैं, दैट इज एटॉमिक ऑर्बिटल्स जितने कंबाइन होंगे उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, जितने एटम्स कार्बन एटम्स जितने कंबाइन होंगे हर कार्बन एटम एक पीजेड ऑर्बिटल कंट्रीब्यूट करता है। पाई सिस्टम जो बनाते हैं हमारा दैट इज इफ यू हैव से If we have say CH2 double bond CH single bond CH double bond CH single bond CH double bond CH2, this is a hexatriene। Hexatriene में हमारे पास छह कार्बन एटम्स एंड वी हैव थ्री डबल बॉन्ड्स आर देयर, सो देयर आर सिक्स कार्बन एटम्स आर देयर, each of this will be contributing one pi p orbital, so this is the shape of p orbital, so we draw those p orbitals only, each of this will be contributing one p orbital, so that if there is a combination of these two there will be one double pi bond will be resulted over here, combination of these two will result into another pi bond, then a combination of these two that is lateral overlap of these two will result into pi bond over here। लेकिन हुकल्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में क्या बोलते हैं कि दिस सिक्स एटॉमिक ऑर्बिटल्स विल कंबाइन टू गिव अस सिक्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, अमंग्स दिस सिक्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स थ्री मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स विल बी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स व्हाइल द अदर थ्री विल बी एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। Three bonding molecular orbitals will result into three pi bonds. The other three antibonding molecular orbitals will result into the antibonding interactions between them. So we will see the constructions of these then little later. But those six molecular orbitals and their energies can be obtained by solving this particular determinant. अगर सिक्स कार्बन एटम्स हैं तो हमारा ये जो डिटर्मिनेंट होगा वो 6/6 का होगा। सिक्स कार्बन एटम्स होंगे तो इसका 6/6 का डिटरमिनेंट होगा, अगर दो कार्बन एटम्स होंगे तो इट विल बी ए 2/2, अगर ब्यूटाडाइन है हमारे पास तो फोर कार्बन एटम्स है देन इट विल बी 4/4 का डिटरमिनेंट होगा। इसको हमें सॉल्व करना होता है एंड दिस आर इजियर टू सॉल्व इट, और इसमें से जो हमें एनर्जीज मिलती है दैट एनर्जी हमें मिलेगा एक्स टर्म से, वहां पे एक्स टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो वी हैव एक्स इज इक्वल टू अल्फा माइनस ई अपॉन बीटा, तो यहां से हमें एनर्जी मिलेगी इन टर्म्स ऑफ अल्फा एंड बीटा वी विल गेट द एनर्जी, सो दिस पॉलिनोमियल इक्वेशन दैट इज ऑब्टेन्ड अपॉन एक्सपेंशन ऑफ एन बाय एन डिटरमिनेंट, सिंस एक्स इज इक्वल टू अल्फा माइनस ई बाय बीटा द वैल्यू ऑफ एक्स जे लीड्स टू द एनर्जी ई जे ऑफ द जे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, हमारे पास एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनेंगे बिकॉज इट इज एन एन बाय एन डिटर्मिनेंट, सो इसमें से हमें अगर जे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का एनर्जी निकालना है तो एक्स जे को हमें सॉल्व करना है, एक्स जे को सॉल्व करेंगे तो हमें ई जे मिलेगा दैट इज द एनर्जी ऑफ द जे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, अगर फर्स्ट मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल करना है तो एक्स वन को सॉल्व करना है एंड वी विल गेट ई वन,
थर्ड वन को करना है, तो X3 सॉल्व करेंगे तो E3 मिलेगा। देर आर एन एनर्जी लेवल्स इन एन HMOs, दैट इज किल्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। वी हैव इफ ईजे इज लेस देन अल्फा, हियर वी हैव अल्फा एंड बीटा, सो इफ ईजे इज लेस देन अल्फा दैट करस्पॉन्ड्स टू बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर हमारा एनर्जी ईजे अल्फा से कम है तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, अगर अल्फा से ज्यादा है तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, अगर अल्फा के बराबर है इक्वल टू अल्फा है देन इट विल बी नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और नॉन बॉन्डिंग इंटरेक्शन। इसमें हमें ये बात ध्यान में रखनी है हमेशा कि बीटा इज ऑलवेज नेगेटिव, बीटा इज ऑलवेज नेगेटिव, सो अल्फा प्लस बीटा विल बी हैविंग लोअर एनर्जी। अच्छा अल्फा प्लस बीटा विल हैव अ लोअर एनर्जी, अल्फा माइनस फायदा बीटा विल हैव हायर एनर्जी। अल्फा प्लस बीटा विल हैव अ लोअर एनर्जी एंड अल्फा प्लस बीटा विल हैव अल्फा माइनस बीटा विल हैव अ हायर एनर्जी। सो एनर्जीज अल्फा माइनस बीटा विल करस्पॉन्ड टू अ एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, अल्फा प्लस बीटा विल करस्पॉन्ड टू अ बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर। HMOs के एनर्जीज जो होंगे दोज एनर्जीज आर गिवन बाय ईजे इक्वल्स अल्फा इनटू एक्स आई एक्स जे इनटू बीटा। ए कोएफिशिएंट्स ए वन ए टू ए थ्री जो हमारे एटॉमिक ऑर्बिटल्स के कॉम्बिनेशन में हमने किए थे दोज कैन बी ऑब्टेन यूजिंग और सॉल्विंग दिस पर्टिकुलर सेक्युलर इक्वेशन। हमारा था साई इज इक्वल टू ए वन पी वन प्लस ए टू बी टू प्लस सो ऑन अप टू ए एन पी एन। सो इसमें जो ये ए वन ए टू ए थ्री जो है दैट इज दिस कोएफिशिएंट्स ऑफ ईच ऑफ द एटॉमिक ऑर्बिटल्स, इसका कोएफिशिएंट्स हमको ये सेक्युलर इक्वेशंस जो मिलेगा उससे हम सॉल्व करके कर सकते हैं। सो दिस इज हाउ वी कैन कंस्ट्रक्ट दिस पर्टिकुलर डिटरमिनेंट। सो दीज आर अप्रोक्सीमेशंस और अजम्पशंस ऑफ हुकल्स मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। हम जब एग्जाम्पल्स लेंगे तो इट विल बी मच मोर इजियर देन दिस। वी विल टेक एग्जाम्पल्स ऑफ इथेन व्हिच इज द सिंपलेस्ट वन,